जंगल में बारिश हो रही। चिड़िया के तीनों बच्चे अभी डरे हुए हैं। उनकी माँ खाने की तलाश में बाहर गई है। बच्चों ने पहली बार बारिश देखी है। उन्हें पता नहीं बारिश के समय क्या करना चाहिए उन्हें। भैया अंदर आ जाओ, बाहर खतरा हो सकता है। माँ ने कहा है कि मेरे आने तक घोंसले से बाहर नहीं जाना। अरे मैं बाहर झांक कर देख रहा था कि ये आवाज कहाँ से आ रही है। मैंने देखा कि आसमान से बहुत सारे पानी नीचे गिर रहा है। कुछ भी हो भैया, लेकिन माँ के आने तक तुम बाहर नहीं जाना। टीलू बाकी भाई बहन में सबसे बड़ा और समझदार था। उस पर अपने छोटे भाई और बहन की देखरेख करने की जिम्मेदारी थी। अपनी माँ के इंतजार करने के सिवा बच्चों को कुछ और कर भी नहीं सकते थे, बस माँ का इंतजार ही कर सकते थे। इधर लाडो चिड़िया बारिश से बचने के लिए पेड़ की डाली पर रुक जाती है। उसे भी अपने बच्चों का चिंता हो रही थी। मेरे बच्चे ठीक तो होंगे ना? बारिश शुरू हुए भी बहुत समय हो गया है। मुझे जल्द से जल्द अपने बच्चों के पास जाना होगा, वे बहुत डरे होंगे। इधर बारिश रुकने का नाम नहीं ले रही थी। कालू तेजी से अपने घोंसले की तरफ जा रहा था। तभी उसे लाडो चिड़िया एक पेड़ पर बैठी हुई दिखाई देती है। वे उसके पास चला जाता है। अरे लाडो, तुम यहाँ अभी तक हो? अभी तक तुम घर नहीं गए, यानी कि तुम्हारे बच्चे जो घर पर अकेले होंगे। हाँ कालू भैया, मुझे मेरे बच्चों की बहुत चिंता हो रही है। लाडो, मैं तुम्हें डराना नहीं चाहता, पर तुम्हें बताना ये बात बहुत जरूरी है। सुना है एक खतरनाक चील का झुंड हमारे जंगल में घुस आया है। हाँ कालू भैया, मुझे ये बात पता है। मैं कल बुलबुल चिड़िया के घर गई थी। मैंने देखा कि एक चील बुलबुल चिड़िया के बच्चे को खा रहा था। बुलबुल घर पर नहीं थी, फिर भी एक बच्चा जीवित था। मैंने उसे बचाने की ठान ली। तब मैं भी उस चील के पास चली गई। अरे ओ चील, छोड़ दे उस बच्चे को, नहीं तो तेरा बहुत बुरा होगा। चील को गुस्सा आ गया और वे मुझसे कहने लगा, अरे वे चिड़िया, तुम्हारा दिमाग तो ठीक है ना? भाग यहाँ से। अगर मेरा पेट भरा हुआ नहीं होता तो मैं तुम्हें दोनों को खा जाता मारकर, पर मेरा पेट भरा हुआ है इसलिए तुम दोनों को छोड़ रहे हैं। अगर तुम कहीं भी मुझे रास्ते में दिखी तो मैं तुम्हें उसी वक्त मारकर खा जाऊंगा और डकार भी नहीं लूंगा। ऐसा कहकर चील वहाँ से उड़ गया। कालू भैया तभी वहाँ पर बुलबुल चिड़िया भी आ गई। उसने देखा, वे बहुत दुखी हो गई क्योंकि चील उसके 2 बच्चों को मारकर खा चुका था। अरे ये क्या हुआ? मेरे बच्चों को किसने मारा? मैं उसे नहीं छोड़ूंगी। अरे बहन, तुम्हारे बच्चों को चील ने खाया है। अगर मैं ऐन मौके पर नहीं आती तो वे तुम्हारे तीसरे बच्चों को भी खा जाता। तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया। मैं तुम्हारा ये एहसान जिंदगी भर नहीं भूलूंगी लाडो चिड़िया। पर मैं उस चील को नहीं छोड़ूंगी, मैं उसे जान से मार दूंगी। वे मेरे आखिरी बच्चे को भी कभी भी खाने आ सकता है।